लेकिन होम्योपैथी में ये याद रखना चाहिए कि बहुत सी दवाएं इम्कानी तौर पर ऐसी हैं जो असर दिखाएं। अगर एक फ़ायदा ना दे तो फिर उसके साथ दूसरी मिलानी पड़ती है से इसमें मैंने एक दफ़ा देखा कि यही दवा दुआ, दो दवाएं मिलकर कुछ असर किया लेकिन फिर बेकार हो गई और ख़तरा था कि फिर पकड़ा जाए नज़ले के ताबे हो जाए इंसान नज़ले से पकड़ा जाए उस पर मैंने फिर नेट्रोप्योर इस्तेमाल की नेट्रो मोर से मुझे याद आया था ये जो नमक है इसमें ये मादा है कि छींकों की तरफ मैलान करता है और नज़ला चूँकि छींकों वाली मरज़ है इसलिए वो जो अंदर हल्की सी ख़ारिश सी होती है जिससे छीकें आती हैं उसके ख़िलाफ़ अगर हल्का नमक दिया जाए बहुत ही हल्की मेदार में होम्योपैथिक दवा की सूरत में तो वो उन झिल्लियों में छींकों के ख़िलाफ़ दिफा पैदा करता है और वही दिफा मैंने देखा है नज़लाती जरासीम या वायरसेस के ख़िलाफ़ बहुत मौसर साबित होता है तो इस सर्दियों में तो सिर्फ ये दो तीन दवाएं थीं जिनके कभी कभी इस्तेमाल से फल से नज़ले का हमला होने के बावजूद फ़ौर गिर जाता रहा इसको अबॉट कहते हैं उसका इस हो जाता रहा और बिल्कुल ठीक रहा और यही दवा मैंने दूसरे मरीजों में भी इस्तेमाल की है लेकिन जैसा कि मैंने कहा है हर होम्य हर बीमार का मिजाज अलग अलग होता है और होम्योपैथिक में स्प्रीन की तरह इलाज नहीं हो सकता कि हर सर दर्द पर स्प्रीन दे दी जाए कई मरीज़ ऐसे थे बड़ी कसरत से इस दफ़ा लंडन में इंफ्लुजा हुआ है और मुलाकाती आते थे बच्चे लेके आते थे जा के भी बाज़ कहते थे अब इसको बुखार हो गया फ्लू हो गया बड़े छोटे बहुत बीमार हुए हैं तो अक्सर तो इन दवाओं के असर से अल्लाह के फल से बिल्कुल साफ़ बच जाते रहे बाज़ को इसके अलावा जेलसीमियम टू हंड्रेड में और बेलाडोना टू हंड्रेड में मिलाकर देनी पड़ी आर्सनिक भी देनी पड़ी और अक्सर इन्हीं दवाओं के अंदर मरीज़ खुदा के से शफाफ आ जाते रहे एक दफ़ा हमला हो जाए और जिसम उससे मगलूब हो जाए फिर सिर्फ यही दवाएं काफ़ी नहीं रहती फिर जो इन्फेक्शन के दूसरे जरासीम उन जगहों पर हमला कर जाते हैं जहाँ नज़ले ने बाज उज़लात को या बाज झीलियों को कमज़ोर कर दिया हो वहाँ सिर्फ नज़ले का इलाज काफ़ी नहीं होता इसलिए लोग समझते हैं कि यहाँ ये दवाएं बेकार गईं बेकार तो नहीं जाती लेकिन नज़ले के ख़िलाफ़ एक किस्म की मुदाफ़त पैदा करती हैं और बाकी बीमारियों के ख़िलाफ़ दफा नहीं बन सकती उनके ख़िलाफ़ दफा तब बने अगर शुरू ही में वो उनके असर से इंसान शफा पा जाए और कोई नुकसान ना पहुँचे झिलियों को अगर इतनी देर रहे नज़ले की ख़ारिश और उसकी खलिश के झीली में कमज़ोरी पैदा हो जाए तो कई किस्म के जरासीम हैं जो हमला कर जाते हैं और फिर बुखार की कैफियतें पैदा हो जाती हैं जिसम टूटते हैं और उस सूरत में फिर हर एक के लिए कोई ना कोई अलग नुस्खा देना होता है